हाय फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे और सही होंगे। आज हम बात करने वाले हैं कोरोना वायरस के विषय में, जो आजकल बहुत ही ज़्यादा इससे लोग परेशान हैं, विचलित हैं। सबसे ध्यान देने वाली बात है कि इसमें न तो हमें विचलित होने की ज़रूरत है, न ही भयभीत होने की ज़रूरत है। क्योंकि ये जो वायरस है, ये अपने इंडिया में अभी कहीं-कहीं ही सुनने को मिल रही है, जो दूसरे देशों से जो लोग आ रहे हैं उनके माध्यम से। तो सभी को इसमें विचलित होने की ज़रूरत नहीं है, भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम उनके टच में नहीं हैं, उन बाहर के लोगों के टच में नहीं हैं। हाँ, सावधानियाँ ज़रूर हमें बरतनी हैं कि जो लोग विदेश में रहते हैं और वो लोग जो हमारे पास आते हैं, वो अपने सेहत के विषय में विशेष ध्यान रखें और जो बचाव करने के उपाय हैं, वो अपने साथ में पूरी तरीके से प्रिकॉशन के साथ में चलें। जैसे कि मास्क का लगाना, खाँसते वक़्त तौलियों का यूज़ करना, हाथ की सफाई रखना और कुछ हर्बल्स जो हमको नॉर्मली घरों पे मिल जाते हैं, जैसे अदरक के काढ़ा, तुलसी के काढ़ा, ऐसी चीज़ों का काढ़ा लेके अपने प्रिकॉशन रखें और इम्यूनो सिस्टम को डाउन होने ना दें। इम्यूनो सिस्टम कहने का मतलब है कि हमें जब भी कुछ खराश महसूस हो, खांसी महसूस हो, तो उसे लंबा समय तक बढ़ने ना दें। अगर कुछ ऐसा लगता है तो तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से जाके सलाह लें और उसकी प्रॉपर दवाइयाँ लें, तो इसकी रोकथाम बेहतर हो सकती है। तो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग इस चीज़ों को सही से यूज करेंगे और अपना बचाव करेंगे। थैंक यू।